हेलो गाइस, फिर से आ चुके हैं। अगर आप वीडियो लेके आप लोगों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए। गाइस, आज हमारे पास गन बहुत ही कम मिल रहा है। रैंक मैच है, आप देख ही सकते हो, रैंक मैच है, लेकिन हमें गन मिल ही नहीं रहा है। देखो ऊपर से झूम के आ गई, ये रहा M2B। अब इसका चैलेंज हम कर सकते हैं। ओके, तो सामने बंदा, एक मिनट। अरे अरे आगे क्यों बढ़ रहे हैं हम? गाइस, इसको पूरा खत्म कर लेते हैं, उसके बाद में ओके। क्या ये गेम बोया जा पाएगा? बंदा यहाँ बस नहीं है। ओहो, बंदे का खेल खत्म। ओहो, बंदा भी बोल रहा होगा क्या क्या स्नाइपर तो नहीं है गाइस। देखो ड्रैगनो वर्सेस M2 भी किया जाएगा। अरे M2 ड्रैगनो का बहुत रिलोड बहुत लेट है। कारण ओके। इसके पास स्नाइपर है। गाइस, हम बंदे को क्लियर कर चुके हैं। या देखिए गाइस, बंदे को हम खत्म कर लिए हैं। इसी के साथ हमारा 2 गोल हो चुका है और रैंक में से गाइस आप देख सकते हैं। कार 98 है, हाँ इसीलिए बहुत ही कार 98 गाइस। हम इमोट छोड़ रहे हैं गाइस। हमें तो उतना खेलना नहीं आता, लेकिन आप लोग वीडियो में नए हो तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए। हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा सबसे पहले। चलो गाइस, हम आपको बंदा मिलेगा वहाँ पर मिलते हैं। थोड़ा सा वीडियो को स्किप करते हैं। बाय गाइस, हम डबल कार प्लेट ले रहे हैं मारने के लिए, आसानी होगा। हम यहाँ से यहाँ जा आ गए, लेकिन बंदे मिल ही नहीं रहे हमें। बंदे लोग खुद सरवाइव कर रहे हैं लग रहा है वैसे। मिल जा रे बाबा एक बंदा। गाइस, सामने बंदे अभी गाइस, सामने बंदे बंदे तो हमें मिल ही नहीं है।
खत्म, बंदे का काम तमाम। चलो गाइस देखते हैं बंदे। चलो गाइस देखते हैं बंदे किधर है। ओहो यहाँ बंदे फैल रहे हैं। यहाँ से गोली बारूद चलते हैं। ओ भाई इतना टाइम के बाद मार दिया यार, ओ भाई ओपी इन द चैट। ये भाई मार दिया इसको। ओ भाई क्या मजाक हो रहा है। लूट ले लूट ले लूट ले गुलवा, लूट लूट लूट। ओके उतर गया। बंदे किधर है? सामने बंदे देख के। चलो ठीक, बाय बाय। वीडियो बनाए हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑन कर दीजिए। मिलते हैं अनदर वीडियो में, और थैंक यू फॉर वाचिंग बाय दिस वीडियो। आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अभी अभी नया कुछ आया है, आप लोग उसको ज़रूर ले लेना, दीपावली इवेंट। चलो बाय।